एक अमरीकी अहदेदार ने जुमेरात के रोज़ कहा है कि हालात व वाक़यात से ये इशारे मिलते हैं कि रूस के तैयारा शिकन मिसाइल सिस्टम ने कज़ाकिस्तान में अज़रबैजान के मुसाफिर तैयारे को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 38 अफराद हलाक हो गए थे। अमरीकी अहदेदार ने यह बात उनका नाम सीगाए राज में रखने की शर्त पर कही है। ये कमेंट्स उन मीडिया रिपोर्ट्स के बाद आए हैं जिनमें अज़रबैजान के हुकाम ने यह ख्याल जाहिर किया है कि उनके तैयारे के क्रैश की वजह रूस का ज़मीन से फ़िज़ा तक मार करने वाला मिसाइल बना। ये मुसाफिर तैयारा अज़रबैजान के दारुल-हुकूमत बाकू से चेचनिया के शहर ग्रोज़नी जा रहा था, जो रूस के जुनूब में वाक़ है। क्रेमलिन ने जुमेरात को खबरदार किया था कि मुसाफिर तैयारे की तबाही से मुतालिक मफरूज़े कायम न किए जाएँ।